बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बार फिर खुशामदीद स्मार्ट टेक स्किल चैनल पर। आज इस वीडियो के अंदर हम लोग थोड़ा बहुत डिस्कस करने वाले हैं रिवर्स वॉल के हवाले से। इस वीडियो के अंदर हम रिवर्स वॉल को कट कर रहे हैं, किस तरीके से कट करना चाहिए हम आपको ये दिखा रहे हैं इस वीडियो के अंदर। गौर से देखिए, एहतियात से काटिए, क्योंकि ग्लैंडर जब भी आप यूज़ कर रहे होते हैं तो कोशिश कीजिए कि सेफ्टी प्रोटेक्शन जो वहाँ पर डिस्क के ऊपर लगा होता है वो आपके पास गार्ड ज़रूर होना चाहिए। मेरे पास तो नहीं है, हम तो एज़ यूजुअल काम कर लेते हैं क्योंकि डेली बेसिस पे हमारे ये काम होते रहते हैं। लेकिन आप लोग जब यूज़ करें तो उसके ऊपर सेफ्टी गार्ड आपके लिए ज़रूर होना चाहिए। ग्लैंडर की मदद से आपको रिवर्स वॉल को बैक तरफ पे एक वॉइस की मदद से ग्रिप कर देना है। उसके बाद इसको चौरस वे पे, यानी आप उसको सकते हैं। कट करने के बाद जैसे ही आप इसको कट करेंगे, इसका इनसाइडली जो कुछ भी इसकी चीज़ें होंगी वो हम डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ कि उसका यूजेज क्या है और इसमें क्या क्या फंक्शंस होते हैं, किस तरीके से काम करता है। पहले भी मैंने एक वीडियो अपलोड कर चुका हूँ, आप लोग वो वीडियो लाजमी देखिए। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दूंगा उस वीडियो का, उसमें आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी। इस वीडियो के अंदर हम कट करके आपको दिखाएंगे कि इसमें से क्या क्या निकलता है। इसमें भी हम जिक्र करेंगे कि इसका क्या इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो वीडियो को लाजमी देखिए। और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि अपलोडेड वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। तो गौर से देखिए वीडियो को, और कुछ भी सवालात आपको पूछने हो आप हमें कमेंट में ज़रूर पूछ सकते हैं। और मुझे एक और बात बताइए कि क्या इसके अलावा आपको और कोई तरीका पता है, कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि इसके अलावा भी कट करने का और कौन सा तरीका है आपके पास रिवर्स वॉल को। ठीक है, तो ये देखें, ये बिल्कुल कट चुका है इस वक्त। और जब कभी इसमें आप काम करेंगे, इसको इस तरीके से कट करेंगे तो इसके बाद आपको इस तरीके से इसको ओपन करना है। इसके अंदर कुछ भी नहीं होता है, सिर्फ एक पैकिंग होती है। जो ये 3 पैर जो नज़र आ रहे हैं आपको, 3 पैर के साथ इसको कनेक्टेड होती है। एक वक्त में यू टर्न बनाने के लिए ये सील जो पैकिंग आपको नज़र आ रही है, एक राइट साइड पर आ जाती है, कभी लेफ़्ट साइड पर आ जाती है। कोई मैकेनिज़्म सिस्टम इसमें जैसे टेक्निकल सिस्टम नहीं है, मैकेनिज़्म सिस्टम तो है, क्योंकि ये बाकायदा पॉइंट के साथ अटैच होता है और फिर कैपिलरी में प्रेशर बनता है और ये राइट और लेफ़्ट मूव करती रहती है। तो ये देखें, मैंने इसकी पैकिंग को बाहर करता हूँ और बाहर करके दिखाता हूँ किस तरीके की होती है। ये देखें, ये इस तरीके की दिखती है और इस तरीके की एक प्लास्टिक की पैकिंग जो होती है वो इसके अंदर होती है। ठीक है, और इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं होता है। रिवर्स वॉल है ये। इन्वर्टर एयर कंडीशन के अंदर सबसे ज़्यादा रिवर्स वॉल इसी टाइप का यूज़ होता है जो आपको इस वक्त नज़र आ रहा है स्क्रीन के ऊपर। ठीक है, और रिवर्स वॉल का फंक्शन का काम का मकसद ही यही होता है कि ये हीट मोड पे हमारे एयर कंडीशन को मूव करता है ताकि हमारा एयर कंडीशन हीटिंग मोड पे भी काम कर सके और कूलिंग मोड पे भी काम सकते हैं। डुअल फीचर्स के लिए इसको हम लगाते हैं ताकि इन्वर्टर एयर कंडीशन दोनों तरफ वर्किंग कर सके। देखें, हमने इसको कट किया है यहाँ से। आप देखें बैक साइड से इसको हमने बिल्कुल कट किया है। ये इसमें आपको नज़र आ रहा होगा, ये कैपिलरी एक अंदर लगी हुई है, एक कैपिलरी यहाँ लगी हुई है, और ये सील एक लगी हुई है एक प्लास्टिक की। और इसका पर्पस क्या है, प्लास्टिक की सील क्या करती है, और ये जो है ये पॉइंट किस तरीके से काम करता है, प्रेशर किस तरीके से करता है, तो हम ये सारी बातें वीडियो के अंदर करने वाले हैं। लेकिन इस वीडियो में हम आपको सिर्फ गाइड करने वाले थे कि देखें इसको इस तरीके से कट करना है। जब भी आपके पास रिवर्स वॉल आएगा तो आप उसके बैक साइड से इस तरीके से इसको कट कर सकते हैं। जैसे ही कट करेंगे तो आपके पास ये इस तरीके से 2 टुकड़ों में खुल जाएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसके ऊपर पूरी डिस्कस करेंगे, डिटेल से बात करेंगे और आप लोगों को सिखाएंगे कि इन चीज़ों का क्या काम होता है और ये किस तरीके से वर्किंग करते हैं सिस्टम के अंदर। तो हम इस पर डिस्कस करेंगे आराम से और आप लोग को डिटेल में बताएंगे। अगर वीडियो के हवाले से कोई बात पूछनी हो तो आप हमें मैसेज और कमेंट कर सकते हैं। और तब तक के लिए इंतज़ार कीजिए नेक्स्ट वीडियो का। अल्लाह हाफ़िज़, अपना बहुत ख्याल रखिए। फ़ी अमानिल्लाह, मिलते हैं किसी और वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।